साउंड इफेक्ट्स ये होता क्या है? अगर तुम्हारे वॉइस क्रैक है, तुम्हारे पास ना माइक है, ना ही तुम्हारे मोबाइल से अच्छे रिकॉर्डिंग हो पाता है, तो साउंड इफेक्ट्स और बैकग्राउंड म्यूजिक तुम्हारे प्रॉब्लम को कुछ हद के लिए कम कर सकता है। सिर्फ यही नहीं, अगर तुम्हारे वॉइस अच्छा भी है तो तुम्हारे व्यूअर्स को और भी अट्रैक्टिव बना देगा ये साउंड इफेक्ट्स। विदाउट योर टाइम वेस्टिंग डायरेक्ट टॉपिक पर आता हूँ। सो इस वीडियो में मैं तुमको 20+ साउंड इफेक्ट्स का पैक प्रोवाइड करने वाला हूँ, जो कि डिकोडिंग वाईटी, एल्ग्रो और मैं भी अपनी वीडियोस पर यूज करता हूँ। ये रहा कुछ सैंपल्स। तो बेसिकली तुमको पता ही होगा इसे कैसे डाउनलोड किया जाता है। डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट बॉक्स में मैं ड्राइव का लिंक दे दूंगा, वहां से डाउनलोड कर देना। सो नेक्स्ट वीडियो में मैं तुमको बताऊंगा कि साउंड इफेक्ट्स कैसे और कहां यूज करते हैं। अगर तुम 2024 में यूट्यूब पर एक न्यू चैनल क्रिएट करना चाहते हो तो तुम मेरे इस वीडियो के ऊपर क्लिक कर सकते हो और हम डायरेक्ट वहां पर मिलते हैं। तब तक के लिए पीस, स्टे ट्यून्ड।